आज 28 मई 2018 के इंद्र टोल के साथ हाजिर हूँ। इस पूरे लेक्चर को एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रेडी किया गया है ताकि जो बच्चे कंपेटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन करते हैं, जिनको इंग्लिश में प्रॉब्लम्स होते हैं, वो इस तरह से वो प्रैक्टिस सेट रोज़ बना पाएँ या फिर आप हमारे जो लेक्चर होते हैं उसको आप रोज़ सुन पाएँ। तो इसको सुनने के लिए सबसे पहले आप हमें सब्सक्राइब कीजिए एवरेस्ट क्लासेस को सब्सक्राइब के लिए, और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिए ताकि सारे जो भी अपलोड होते हैं रोज़ जितने नोटिफिकेशन है वो आपको ईजी वे में मिल जाएंगे। तो मैं बोल रही थी इसलिए प्रिपेयर किए जाते हैं ताकि आपको एक हेल्प मिल सके, और हम भी जो हैं आपके लिए प्रिपेयर करते हैं ताकि आप इससे फ़ायदा उठा सकें। ये पूरे लेक्चर को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। वो कैब द हिंदू ट्यूटोरियल से लिए जाते हैं, न्यूज़पेपर द हिंदू न्यूज़पेपर से। सेकंड वन इज इंग्लिश कंप्रिहेंशन विद 5 मल्टीपल टाइप क्वेश्चन, इट इज ऑल्सो फ्रॉम द हिंदू ट्यूटोरियल, 5 इडियम्स एंड फ्रेजेस, एंड द लास्ट वन इज राइटिंग सेक्शन वेयर विल गिव यू द राइटिंग टॉपिक्स। कमिंग टू द फर्स्ट सेक्शन, दैट इज आवर द हिंदू ट्यूटोरियल वोकैब सेक्शन, एंड द फर्स्ट वर्ड इज रिवाइव, मीन्स पुनर्जीवित। ये एक एडजेक्टिव है एंड द मीनिंग इज रिस्टोर टू लाइफ और कंसियसनेस, एंड द सिनोम्स आर इनकरेज, एनर्जाइज, इनविगोरेट, एंड द एंटोनोम्स आर डैमेज, डिप्रेस, डिस्ट्रॉय, एंड द एग्जाम्पल इज सी वॉज बिगनिंग टू रिवाइव फ्रॉम हर फेंट। सेकेंड वन इज रिजर्वाइवर, मीन्स जलाशय, जहाँ पे पानी को, वाटर्स को एक जगह कंटेनर्स होते हैं, बड़े बड़े सीमेंटेड कंटेनर्स भी होते हैं, जैसे कि बारिश की पानी वगैरह को जो है सेव करके रखे जाते हैं फॉर द यूज़ के लिए। ये एक नाउन है एंड द मीनिंग इज अ लार्ज नेचुरल और आर्टिफिशियल लेक यूज्ड एज अ सोर्स ऑफ वाटर सप्लाई, एंड द सिनोम्स आर कंटेनर, लेक, पॉन्ड, एंड द एंटोनोम्स आर लैक, nothingness and zilch, and the example is the more water we use the more land has to be flooded for reservoirs. Third word is embark, means suru, the start karte hain, and the verb and the meaning is go on board a ship or aircraft, and the synonyms are commence, enter, launch, and the antonyms are finish, stop, disembark, and the example is he embarked for India in 1817. Fourth one aggravated, means bahut bigra, and this adjective and the meaning is made from serious by attendant circumstances, and the synonyms are irritate, provoke, exasperate, and the antonyms are soothe, alleviate, and appease, and the example is I get so aggravated when I get this much junk mail. Fifth one is reinvigorated, means punarjivit, ye ek verb hai, and the meaning is give new energy or strength to, and the synonyms are enlivened, enliven, modernize, rejuvenate, and the antonyms are discourage, dissuade, depress, and the example is we are fully committed to reinvigorating the economy of area. Sixth one is precipitation, means teji, ek noun, and the meaning is motion in air or falling from sky, and the synonyms are drizzle, rain, rainfall, and the antonyms are dryness, and the example is these convective process produce cloud and precipitation. Seventh one is apportioned, means baatna, ek verb, and the meaning is divided up and share out, and the synonyms are administer, allocate, administer, and the antonyms are keep or withhold, combine, and the example is voting power will be apportioned according to contribution. Eighth one is irrigation, means sichai, ek verb, and the meaning is the supply of water to land or crops to help growth, typically by means of channel, and the synonyms are flooding, soaking, and the example is the river supplies water for irrigation of agricultural crops. Ninth one is decentralized, means vikendrikrit, ek verb, and the meaning is transfer from central to local government, and the synonyms are modify, federalize, federalize, and the antonyms are centralize, concentrate, centralize, and the example is Canada has one of the most decentralized governments in the world. Last one is influence, that is 10th one, and the prabhav, and the meaning is the capacity to have an effect on the character, development, or behavior of someone or something, or the effect itself, and the synonyms are effect, force, impact, and the antonyms are powerlessness, commencement, and the example is the institute has considerable influence with teachers. कमिंग टू द हिंदू ट्यूटोरियल नाइसिस सेक्शन, एंड आज का जो ट्यूटोरियल है वो आप देखेंगे वाटर रिजर्वर से है, कि अभी जो है वाटर मैनेजमेंट को थोड़े से ध्यान में देने होंगे, प्लस इसमें पब्लिक को भी ज़्यादा कोशिश करना पड़ेगा, ताकि अभी मॉनसून जो है हमारे यहाँ आने वाली है। ये मॉनसून जो है हमारा साउथ वेस्ट मॉनसून है, जो कि जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर में जो है अच्छी होती हैं। अगर पिछले साल के कंपेयर करें तो पिछले साल उतने अच्छे नहीं रहे थे, और हमारे यहाँ जो है थोड़े वाटर्स के प्रॉब्लम हुए थे, लेकिन इस बार जो है वो होपफुली
ये उम्मीद की जा रही है कि इस बार जो होंगे वो बहुत अच्छे होंगे, मानसून आएंगे और बारिश बहुत अच्छी होगी। तो इसके रिगार्डिंग ही जो है बात दिखाया जा रहा है, ये बताए जा रहे हैं ट्यूटोरियल में, थोड़े कंसर्न दिखाए गए हैं कि इसके लिए पहले हमें प्रिपेयर्ड होने पड़ेंगे और जितने भी रिजर्वाइवर्स हैं उनको अच्छे तरीके से वाटर को वहाँ पर स्टोर करने पड़ेंगे ताकि फर्दर यूज़ हो सके। आप देखेंगे कि तीन स्टेट्स बेसिकली महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, जहाँ पे वाटर्स की प्रॉब्लम होती हैं। आप देखेंगे कि एमपी में सरोवर डैम है, प्लस उसके 727 अदर रिजर्वाइवर्स हैं मध्य प्रदेश में। ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पे हैं, लेकिन उतने ज़्यादा लोगों को जो हैं पानियाँ फिर और भी चीज़ें नहीं पहुँच पाती। प्लस हमें यहाँ, हमारे यहाँ अगर आप देखेंगे तो मात्र 8% ही वाटर्स है जो ड्रिंकिंग वाटर्स हैं, तो उसको भी अगर इरीगेशन वगैरह हम यूज़ करेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। आप देखेंगे नरेंद्र मोदी ने पिछले दिसंबर को साबरमती में विज़िट किया था, जहाँ पर कांग्रेस ने भी थोड़े से ये लिए थे कि उसमें क्या किए जाए क्या नहीं किए जाए। तो इन सब चीज़ को लेकर के पहले ही प्रिपेयर होने पड़ेंगे, ना गवर्नमेंट बल्कि जो आपके लोकल पीपल्स वहाँ के हैं या फिर जो पब्लिक्स हैं उनको भी इस चीज़ को करना पड़ेगा ताकि वाटर को अच्छे तरीके से वहाँ जो है स्टोर किया जाए और फर्दर इरीगेशन या फिर और पर्पज से उसको रिफ्लैक्ट जो कि आपके लिए इकोनॉमिकल हो। आप प्लस आप देखेंगे कि जैसे वाटर सप्लाई का दिल्ली की बात कर रहे हैं तो हरियाणा से शेयर करते हैं, तो बहुत सारे अलग अलग स्टेट्स हैं जैसे कावेरी रिवर इशूज़ वगैरह हैं, तो अलग अलग जगह से शेयर तो होती हैं लेकिन वहाँ पे प्रॉब्लम्स होते हैं। लेकिन इस तरह के अगर हम लोग स्टेप्स लेंगे तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि जो ये प्रॉब्लम्स है वो कहीं ना कहीं थोड़े से कम होते आएंगे, प्लस इकोनॉमिकली हमें भी जो है वो थोड़े से हेल्प मिल जाएंगे। अगर हम लोग अगर बात करें, अगर फार्मर्स की बात करें तो वो क्या करते हैं, बोरिंग वगैरह होता है, डायरेक्ट पानी वगैरह जो है वो खेतों में जाती है, तो वैसे थोड़े से वाटर लॉसेस ज़्यादा होते हैं। लेकिन वही अगर ड्रिप इरीगेशन यूज़ करें या फिर आप बोल सकते हैं स्प्रिंकल इरीगेशन आते हैं, तो इस तरह की अगर या फिर अलग अलग टेक्नोलॉजीज यूज़ करेंगे तो वाटर के जो वेस्टेज हैं वो कम होंगे। अब प्लस हमारे जो है वाटर के मिसयूज कम होंगे, अच्छे तरीके से वहां पे यूज हो पाएगा, वाटर का कंजर्वेशन मैनेजमेंट हम लोग अच्छे तरीके से कर पाएंगे, बड़े बड़े जो लार्ज डैम्स वगैरह हैं उनका यूज हम लोग अच्छे तरीके से कर पाएंगे। तो आप देख सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट से लेकर के आपके जो स्टेट गवर्नमेंट्स उन दोनों को मिलकर के प्लस जो पब्लिक्स हैं वहां के सब लोग को मिलकर इस चीज पे काम करने होंगे। अगर टेक्नोलॉजीज वगैरह का यूज़ करते हैं या फिर हम लोग जो हैं बड़े बड़े जो है डैम्स वगैरह का यूज़ करते हैं वहाँ पे वाटर वगैरह खेले जाते हैं, तो फर्दर जो हम लोग यूज़ करते हैं कि वाटर्स को कैसे यूज़ किया जाए इरीगेशन वगैरह में, तो वहाँ पे हम लोग थोड़े से इकोनॉमिकली हो सकते हैं। आप देखेंगे बहुत सारे ऐसे वाटर स्टोरेज हैं जैसे अहमदाबाद, राजकोट, गुजरात, वडोदरा, वहाँ पे वाटर सप्लाई जो है तो वो डैम से होती है, फिर अदर सोर्सेज भी होते हैं। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए और मानसून को ध्यान में रखते हुए इसके लिए हम लोग प्रिपेयर रहने पड़ेंगे और एक अच्छे एक्शंस चैलेंजिंग के रूप में हमें जो है वो एक्सेप्ट करने होंगे। आते हैं इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन की तरफ। इन द फर्स्ट क्वेश्चन इज, इन द फॉलोइंग क्वेश्चन आउट ऑफ द फोर अल्टरनेटिव चूज द वर्ड विच बेस्ट एक्सप्रेसेस द मीनिंग ऑफ द गिवन वर्ड इन्फ्लुएंस, एंड द ऑप्शंस आर ए इफेक्ट, बी कमेंसमेंट, सी पावरलेसनेस, डी एफर्टनेस लेसनेस, एंड द करेक्ट आंसर इज ए इफेक्ट। सेकेंड वन इज, इन द फॉलोइंग क्वेश्चन आउट ऑफ द फोर अल्टरनेटिव चूज द वर्ड विच इज अपोजिट इन द मीनिंग टू द गिवन वर्ड इज रिवाइवर्स, एंड द ऑप्शंस आर ए कंटेनर, बी लेक, सी पॉन्ड, डी नथिंगनेस, एंड द करेक्ट आंसर इज डी नथिंगनेस। थर्ड वन इज, इन द फॉलोइंग क्वेश्चन आउट ऑफ द फोर अल्टरनेटिव चूज द वर्ड विच इज सिमिलर इन द मीनिंग टू द गिवन वर्ड अपोर्शनेट, एंड द ऑप्शंस आर ए कीप, बी विथहोल्ड, सी एडमिनिस्टर, डी कंबाइन, एंड द करेक्ट आंसर इज सी एडमिनिस्टर। फोर्थ वन इज, द सेंटेंसेज गिवन विद ब्लैंक्स आर टू बी फिल्ड विद एन अप्रोप्रिएट वर्ड फॉर अल्टरनेटिव आर सजेस्टेड फॉर ईच क्वेश्चन, एंड द क्वेश्चन इज, अर्जेंट वाटर मैनेजमेंट रिफॉर्म्स मस्ट बी अंडरटेकन टू हेल्प सिटीजन्स एंड अवॉइड लॉसेज डैश द इकोनॉमी, एंड द ऑप्शन आर ए विथ, बी एट, सी टू, डी फोर, एंड द करेक्ट आंसर इज सी टू। फिफ्थ वन इज, द सेंटेंसेज गिवन विद ब्लैंक्स आर टू बी फिल्ड विद एन अप्रोप्रिएट वर्ड फॉर अल्टरनेटिव आर सजेस्टेड फॉर ईच क्वेश्चन, एंड द क्वेश्चन इज, द स्टेट गवर्नमेंट डैश थिंकिंग ऑफ गोइंग फॉर इन फॉर डिजैलिनेशन, एंड द ऑप्शन आर ए आर, डी वर, सी इज, डी वॉज, एंड द करेक्ट आंसर इज सी इज। कमिंग टू द idioms एंड phrases सेक्शन, फर्स्ट idioms एंड phrases इज, टू बर्न वंस फिंगर मीन्स टू फर इंजरी, टू सफर इंजरी बाय एक्टिंग रैशली, एंड द एग्जाम्पल इज, ही बर्न हिज फिंगर बाय स्लैपिंग अ क्रिमिनल। सेकेंड वन इज, टू प्ले विथ फायर मीन्स टू टेक फुलिस रिस्क, एंड द एग्जाम्पल इज, बीटिंग अ क्रिमिनल वॉज लाइक प्लेइंग विथ फायर फॉर मनोज। थर्ड वन इज, टू फाइट फायर विथ फायर मीन्स रिटर्न लाइक फॉर रिटर्न, एंड द एग्जाम्पल इज, द पॉलिसी ऑफ फाइटिंग फायर विथ फायर शुड बी अवॉइडेड।
फोर्थ वन इज टू गो थ्रू फायर एंड वाटर मीन्स टू ब्रेव एनी डेंजर एंड्योर एनी ट्रायल एंड द एग्जाम्पल इज वी शुड गो थ्रू फायर एंड वाटर टू प्रोटेक्ट द इंटीग्रिटी ऑफ आवर कंट्री. फिफ्थ वन इज टू ड्रिंक लाइक अ फिश मीन्स टू ड्रिंक एक्सेसिवली एंड एग्जाम्पल इज ही कैन नॉट बिहेव प्रॉपरली बिकॉज ही हैज ड्रंक लाइक अ फिश. कमिंग टू द राइटिंग सेक्शन एंड द टूडेज टॉपिक इज वाटर मैनेजमेंट. आप देखेंगे किस तरह से वाटर रिजर्वर्स वगैरह का यूज़ किया जा रहा है, तो प्लीज़ आप अपने आंसर्स रेडी कीजिए, हमें इनबॉक्स कीजिए और प्लीज़ उससे राइटिंग स्किल्स आपके डेवलप कर पाएंगे. और आप इस एडिटोरियल इस लेक्चर के दौरान जो एडिटोरियल आपके स्क्रीन पे आते हैं प्लीज़ उसे रीड आउट कीजिए, जिसके आपके प्रोनंसिएशन कम्युनिकेशन स्किल अच्छे हो पाएँ. हम लोग ये बेरोजगार मुक्त बिहार अभियान से जुड़े हैं, जिसके रिगार्डिंग जो है हम लोग जो है एक इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाना चाहते हैं. आपके जो भी फैमिली मेम्बर्स हैं या फिर जो भी फ्रेंड्स हैं, अगर उनको जॉब की ज़रूरत है तो आज्ञा वो दे आर सीकिंग जॉब सीकर, तो प्लीज़ आप उन्हें हमारा संपर्क करें, हमसे संपर्क करें. हम जो हैं वो बेरोजगार मुक्त बिहार अभियान से जुड़े हैं, जिसमें जितने भी युवाएँ हैं बिहार के उन सभी को रोज़गार मुहैया करवाने का एक संकल्प हम लोगों ने लिया है, जिसके तहत अगर जो बच्चे या जो स्टूडेंट्स को थोड़े से प्रॉब्लम्स होते हैं इंटरव्यू फेस करने में, कम्युनिकेशन स्किल्स में, इंटरव्यू किस तरह से फेस किया जाए, उनके हम लोग प्रिपरेशन भी करवाते हैं. तो आपके पास अगर कोई भी क्वेरीज है या फिर आपको जिस सेक्टर में भी जॉब चाहिए, तकरीबन 400 से ज़्यादा सेक्टर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कंपनीज हैं, तो आप हमें ज़रूर संपर्क करें. और इसके लिए आप शाम 3 बजे से 5 बजे के बीच संपर्क कर सकते हैं. हमारा एड्रेस है एवरेस्ट क्लासेस अपोजिट एन कॉलेज बोरिंग रोड पटना, एवरेस्ट क्लासेस अपोजिट एन कॉलेज बोरिंग रोड पटना. एंड आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, हमारा नंबर है 7279845076, 7279845076 एंड 7004154803, 7004154803. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. प्लीज़ सब्सक्राइब एवरेस्ट क्लासेस फॉर लेटेस्ट अपडेट.